मालिक यार खाना दी। नहीं, खाना वाना नहीं मिलेगा। तुम्हारी बीबी भी देखो मोटी हो रही है, डाइटिंग करो तुम लोग। बहुत हरामी हो मालिक और कंजूस भी। मुझे भूख लग रही है, खाना ला के दिए मुझे, आप तो सो रहे हैं। ठीक है कुछ जुगाड़ करते हैं। वो डब्बा देख रही हो? Oh no! मालिक साला मिक्सर चलाने जा रहा है। सुनो, जी पहले डब्बा चेक कर लो गिरने वाला है, क्योंकि जैसे ही मालिक मिक्सर चलाएगा तुरंत गिरा देना ताकि आवाज से पता न चले। परेशान न होइए, गिर जाएगा। Oh no! गिराओ जल्दी। Oh no! no, no, no.